एलेक्स और एस्कोरिल एलएस सिरप दोनों ही खांसी के सिरप हैं, मगर दोनों के अंदर फॉर्मूला अलग है, दोनों का ब्रांड नेम अलग है और यहाँ तक कि दोनों का काम भी अलग है। हालांकि ये दोनों सिरप खांसी में ही काम आते हैं, मगर एक सिरप जो कि सूखी धसके वाली खांसी में काम आता है और एक सिरप जो कि बलगम वाली खांसी में काम आता है। एलेक्स सिरप जिसके अंदर डेक्स्ट्रोमिथोरफान, फिनाइलफायरिन और क्लोरफेनेरामाइन होता है, सूखी धसके वाली खांसी में काम आता है। ये सिरप हमारे एयरवेज को फैलाकर सांस लेना आसान बनाता है और साथ ही साथ में खांसी के जो रिफ्लेक्स होता है उसको भी कम करने का काम करता है। एस्कोरिल एलएस सिरप जिसके अंदर लेवोसाल्बुटामोल, एम्ब्रोक्सोल और गुआफेनिजिन होता है, ये बलगम वाली खांसी में काम आता है। ये हमारे छाती में जो बलगम जमा हुआ है उसको पतला करके बाहर निकालने का काम करता है, जिससे कि खांसी में आराम हो जाता है। ये दोनों ही सिरप खांसी के लिए बेस्ट सिरप है, मगर इनको लेने से पहले अपने डॉक्टर की एडवाइस जरूर ले लें और ऐसी ही और जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।